and we are going to unbox it. इसे प्यार से खोलेंगे ताकि कुछ डैमेज ना हो. ये क्या? उधर जाके PS4. काफी लोग हैं जो इस दुनिया से वाकिफ नहीं हैं, जैसे कि पापा की बात. ये इस तरह रैप करके आया गया है. ये है कचरा. तो साइड कर दे. मेरे का 3 साल के बच्चों को के लिए नहीं है. चलो को ये 4 इयर्स की है ना? और हो गई. शिट यार. पेरेंट्स 3 इयर्स के थे तब हम नहीं. उसमें ये सब लिखा हुआ है बट ये सब गेम्स अवेलेबल नहीं है इसमें. बाय द वे, this is one of those boxes in which we get another Dualshock controller. So that's awesome. यहाँ से खोला जाता है. नीचे रखो. Okay, that's an empty box. अगर empty box पत्थर भरा हो अंदर. No. Okay. We've got this. Oh, ये पहले से on है. Dualshock controller number 1. Wow. This is some wire, I think. अच्छा ये वो earphones है. ये HDMI port है. And this is another one of those Dualshock wireless controller. हाँ? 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 तुम्हारा खिलौना नहीं है. चलो प्ले से खेलो जाके. गाँव वालों. ये देखो. ये चार्जर है. और क्या निकला है हमारे पिटारे में? एक और another one of those HDMI USB है. if we need to. probably charging के लिए. और यहाँ है हमारा बॉक्स, द कंसोल. कुछ बचा तो नहीं. कुछ पेपर है जो कि हम निकाल लेंगे. तो ये बुक है, बुकलेट है. जिसको पढ़ने का इच्छा है वो पढ़ सकता है. बट मुझे नहीं है. अगर खेलने की इच्छा है, तीव्र इच्छा. The only drawback we have here is they don't give us a game with this, so you have to buy it additionally. That's the childhood dream. PS4. यहाँ से power on होगा. All right. So This is all we got. गाँव वालों, तुम अपने छोटे छोटे मोबाइल में गेम खेलो और मैं इस प्ले स्टेशन पे खेलूंगा आपसे. टीवी पे. चल बाय.